Then how do I TP travel? Okay, cannot quick travel since you don't have a truck. अरे ट्रक खरीद ले पहले। सस्ती बातें कर देते हैं भाई, रुक जा। सबसे महंगा ट्रक कौन सा? अरे क्या हो रहा है भाई? Six and a half hours later. Finally, I'm done, boys. Yeah. Okay, convoys. I have to make my angle wider, but it looks so much nicer this way. Yep. I want to see everything, but like I'm. अरे हटना! ओए! सो गया भाई ने। Where are we going? I'm just following you guys. सो गया भाई ने। ब्रेकिंग बोल के लेफ्ट मुड़ गया भाई, ब्रेकिंग बोल के। Are kind of shit compared to the Volvo. I think I might change. Alright. Okay, let's What do the our first job fuck? now. Can we finally do our first job, boys? I'm begging. Yeah. We can go to Milan, and from Milan we could go like Innsbruck or something like that. But there is a Milan to Zurich wala. Their freight job. When does it expire? 2 hours 41 minutes. We won't reach Milan in 2 hours, you think? ना कोई बात नहीं भाई, बढ़िया सब घर पे चलो भाई, बढ़िया कोई बात नहीं, चलो धन्यवाद। Okay. क्या बे ठुल्ले? ले साले, सारे कागजात है मेरे पास, जल्दी। हाँ, रोका मत कर मेरे को। I'm in the wrong lane, वैभव इधर मत आना। वैभव मेरे को बोल पीछे जगह है कि नहीं? पीछे है। वैभव को क्या हुआ? व्हीकल मैल फंक्शन, चेक व्हीकल कंडीशन। और तू मेरे प्लेन में क्यों है बे? राइट लेन पे जा। काट दी मैंने, लाइन काट दी, जा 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 जा। रुक जा, अरे रुक जा। अरे फक। काट दी मैंने भी। हट। क्या हो रहा है वहाँ पे? रुक जाओ क्या मैं? ओए रुक जा, प्रोजेक्ट हो गया मत। लेफ्ट से आ रहे, आराम से। अबे it's the emergency braking, it just slows me down. I didn't turn it on. मेरे disabled है but फिर भी वो चल रहा है, पता नहीं। नहीं उसका बटन ही हटा देना। वो स्पीडिंग ऑफेंस 4000 यूरो। Oh, I see bro, the police is right behind you. Oh shit. Should I overtake from this side? Meanwhile, या सामने से व्हीकल आ सकता है। ये तू है ना प्रचेत? जल्दी कर भाई, दिख नहीं रहा कुछ।
टनल में ओवरटेक कर रहे हैं भाई लाइसेंस की। राइट लेना, राइट राइट राइट। ना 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 भाई, अभी मैं मर जाता हूँ टनल में। होली शिट, ऑन कमिंग में घुस जाता भाई मैं। हट जाओ साले, ये टेस्ला वाला भाई सो गया। मलार मेरे से रेस लगाने की कोशिश मत कर, मलार मर जाएंगे, मलार दोनों मर जाएंगे, मलार बता रहा हूँ। मर जाएंगे मलार। ट्रक वाला, ओए ब्रेक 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 ब्रेक। सिग्नल है यहाँ पे 100 की स्पीड लिमिट के बाद डायरेक्टली। देश है भाई ये। अरे बहुत टाइम लगा रहा भाई तू तो। What the fuck is this a? But I cannot see. I'm legally blind. Oh, did I miss a turn? It's telling me to take a U-turn. कितने किलोमीटर है तुम्हारे? मेरे को वायलेशन पड़ा, अवॉइड स्लीपिंग। पुलिस वाले को कैसे मालूम भाई? This is not okay. This needs to stop now. जो मैं सोया। आंखें देख लिए होंगे तेरे। आके देख ली भाई, 300 का हुई, 300 का वायलेशन है। Finally bro, finally. Let's go. Damage penalty is 12,000 euros. That's fine.